मीरा। हाँ? ओए, हाँ? अबे क्या अबे कुछ नहीं, मैंने तो कुछ किया भी नहीं। मीरा देखिए तो पक्का डिवोर्स। गोदरेज का नया आइडिया, यू सोनिक वॉशिंग मशीन। इसके अल्ट्रासोनिक वेव्स यूं दाग वाइप आउट करेंगे। इस शर्ट पे लिपस्टिक का दाग था ना? आई डोंट नो हाउ इट केम, गॉड प्रॉमिस। डोंट वरी यार, मैंने ही लगाया था। हाँ? नॉट बैड। दाग प्यार से मिटे तो जिंदगी मुस्कुराएगी।